are getting in live images on our screens of Yogi Adityanath reaching the sanctum area where the puja ceremony seems to have begun. We can already see the seers, the pandits there chanting, and we are expecting any time now the sanctum ceremony to begin, where the stone laying ceremony is all set to begin. A very important and crucial day today for the state of Uttar Pradesh as well as Yogi Adityanath. Mohit. मोहित, अभी तस्वीरें आ रही हैं हमारे पास. पूजा शुरू हो चुकी है क्या? क्या आप उसकी कंफर्मेशन दे सकते हैं हमें? Yes. There is network issue over here, given the fact that how the elaborate security arrangements are in place over here, and hence there is some audio issue. But yes, these are the pictures that we are showing for our viewers on Times Now, that how Yogi Adityanath has reached, and this is said to be an iconic day. 5th June 2020 was the day when Prime Minister Narendra Modi laid the foundation of Ram Mandir. Now today, Yogi Adityanath, the Chief Minister of Uttar Pradesh, would be laying the foundation of the Sanctum Sanctorium. Now, in Hindu culture, in Hindu tradition, in Hindu traditions, Sanctum Sanctorium is of utmost importance. Given the fact, Sanctum Sanctorium or the Garbh Grah is the place where the idols of your deities are placed, and hence the deity of Ram Lalla, the idol of Ram Lalla, would be placed on that particular platform. The stone for that has been brought in from Jaipur, and you can see. All right, stay with us, Mohit, even as we are still staying with the live images on our screen right now, coming in of any time now, the sanctum ceremony that is all set to begin in the presence of Mahants, Pandits and Seers who have been invited on this all-crucial milestone. We'll also play out this reaction coming in from my colleague Neha, who spoke to one of the Mahants in Ayodhya. मैं इस समय हनुमानगढ़ी में तो मौजूद हूँ. मेरे साथ में यहाँ पर साधु संत पंडित भी मौजूद हैं. महंत जी, जरा ये बताइए कि जो पूजन का जो महत्व है यहाँ पर, जरा अपने अंदाज में बताइए कि आखिर क्या होता है. चारों युग प्रताप तुम्हारा है, प्रसिद्ध जगत उजियारा, और राम दुआरे तुम रखवारे, होत नाज्ञा बिन पैसारे. राम जी के द्वार पे हनुमान जी को प्रतिष्ठित किया, बिना हनुमान जी की पूजा के राम जी की पूजा सफल नहीं होती है. इसलिए सबसे पहले लोग आकर के हनुमान जी के दरबार में सबसे पहले माथा टेक, योगी जी हो या प्रधानमंत्री, योगी जी हो, मोदी जी हो, या जो है राष्ट्रपति जी हो, कोई भी हो, सबसे पहले हनुमान जी का पूजन करने के बाद ही राम जी के दरबार में लोग जाते हैं. तो यहाँ का प्रोटोकॉल सिर्फ बजरंग बली के हाथ में जी. अच्छा, और सबसे महत्वपूर्ण बात ये महंत जी कि अब जो शिला पूजन होने वाला है, क्योंकि अंदर वहाँ पर शिला पूजन में किस तरह, अभी 5 दिन का अनुष्ठान भी चल रहा है, किस तरह के मंत्र वहाँ पर हैं, अगर आप हमारे दर्शकों को बता पाए वो मंत्रोच्चारण के साथ. वहाँ पे जो है सबसे पहले स्वस्ति वाचन हुआ, उसके बाद संकल्प हुआ, गौरी गणेश पूजन हुआ, कलश पूजन के साथ में एक बार शुरुआत करें. हाँ, हरि अम्मा स्वस्ति स्वस्ति ना इंद्र स्वस्ति न पुरुखा विश्ववेदा स्वस्तिष्ठो अरिष्ट नैमी स्वस्ति न बृहस्पति दधा बृहद स्वामरुत पृष्ठिमातर स्वाञ्जमान विदते कुलग्मय अग्निर्वामनव सूरसो विश्वेन देवावसागमन्यः भद्रं करणे सोडयाम देवा भद्रं पशे पुत्रासो जत पितरो भवन्ति मानो मध्यारिखता दिगन्तो अदितिदेवोरदितिरन्तरिक्षमदितिर्माता सपिता सपुत्रः विश्वेदेव अदितिः पञ्च जना Well, the mantrocharan that seems to be happening now, Yogi Adityanath in the middle of the prayers that is happening at the Sanctum Sanctorum, where a carved stone is now being laid by the UP Chief Minister. On your left is the Bhumi Pujan on the foundation laying ceremony that was attended by Prime Minister Narendra Modi. And today it is the all important Sanctum Sanctorum that is the heart of the mandir. The grand mandir in Ayodhya that is being built. Let's cross over to the live commentary. मैं आप सबको प्रणाम करता हूँ. जब ये आयोजन पूरा हो जाएगा, माननीय मुख्यमंत्री जी नीचे उतरने लगेंगे, तब
सभी संत महापुरुष, सभी आमंत्रित बंधु बांधव यहाँ गर्भगृह पर आकर इसका दर्शन कर सकेंगे। जय श्री राम। त्रिराचम्या, तीन बार आचमन करना है। ओम केशवाय नमः स्वाहा, ओम नारायणाय नमः स्वाहा, ओम माधवाय नमः स्वाहा, हस्तौ प्रक्षालनम ऋषिकेशाय नमः। अपने ऊपर जल छिड़कना है। ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थान गतोपि वा यस्मरेत पुंडरीकाक्षम सभायाभ्यंतर सुदे पुंडरीकाक्ष पुनातो। फिर एक आचमनी जर जमीन में छोड़ देना है। ओम पृथ्वी त्वयादृता लोका देवी त्वं विष्णुनादृता त्वंच धारय मां देवी पवित्रं गुरुचासनम् भूर्भुवस्व भूम्यै नमः। हस्ते गंध अक्षत पाणि गृहीत्वा, हाथ में गंध अक्षत और पुष्प लेकर सभी देवी देवताओं का ध्यान करना है, स्मरण करना है। हरि ओम भद्रंगर्णे भी श्रेणो या मेवा भद्रम बश्ये माक्षतरा स्तुष्टो वाग्रोसस्तानो दिर्भ्याशे माहे देवाहे तन यादायो हो शातमिन्नो शारदो अन्ते देवा जतरा नश्चकरा जारा संतानो नामा पुत्रासो जतरा पितारो भावन्ते मानो मध्यारे रेखातायुर्गन्तो आदे दृदयोरादे तेरन्तारिक्षामादे तेर्माता सा पिता सा पुत्राः विषवे देवा आदेते पञ्च जाना आदेतिर्जातामादेतिर्जानितवम् द्योः शान्तिरन्तारिक्षगो शान्तेः पृथिवे शान्तिरापः शान्तिरोखादायाः शान्तेः वानसपादायाः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्मा शान्तिः सर्वज्ञो शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सामा शान्तिरेधि जातो यतः समीहसे ततो न अभयं कुरु सन्नः गौरपराजाभ्यः भयं नः पाशुभ्यः। ॐ शान्ति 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 सुशान्तिर्भवतु सर्वारिष्टशान्तिर्भवतु श्रीमन्महागणाधिपतये नमः। ॐ लक्ष्मीनारायणाभ्यां नमः। ॐ उमामहेश्वराभ्यां नमः। ॐ वाणी हिरण्यगर्भाभ्यां नमः। ॐ सजे पुरन्दराभ्यां नमः। ॐ माता पितृचरणमलेभ्यो नमः। ॐ इष्टदेवताभ्यो नमः। ॐ कुलदेवताभ्यो नमः। ॐ ग्रामदेवताभ्यो नमः। ॐ स्थानदेवताभ्यो नमः। ॐ सर्वदेवताभ्यो नमः। ॐ सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः। ॐ सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः। सिद्धिबुद्धिसहिताय श्रीमन्महागणाधिपतये नमः। एतत् कर्म प्रधान श्री सीतारामचन्द्राभ्यः नमः। सङ्कल्पः हस्ते जलक्षद्रव्यञ्च आराय सङ्कल्पं कुर्यात्। ओम सभी लोगों को हाथ में जल अक्षत और पुष्प और कुछ द्रव्य लेकर संकल्प करना है।
ओम विष्णु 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 श्रीमद भगवत महापुरुषस्य विष्णु आराधनीया प्रवर्तमानस्य अद्य श्री ब्रह्मणोन हिदि परार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे वैवस्वन्मन्तरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कलिप्रथमचरणे जम्बूद्वीपे भूर्लोके भारतवर्षे भरतखण्डे आर्यावर्तैकदेशान्तर्गतो ब्रह्मावर्तैकदेशे पुण्यप्रदेशे पुण्यक्षेत्रे तीर्थक्षेत्रे अयोध्याक्षेत्रान्तर्गतो श्रीरामजन्मभूमिमन्दिरपरिसरे श्री सूर्य नारायण सन्निधौ बौद्धावतारे प्रवादि षष्ठी संवत्सरा मध्ये नन्दनामी संवत्सरे श्री सूर्य उत्तरायणे ग्रीष्म ऋतौ महामांगल्य प्रमासाना मासोत्तमे मासे पुण्य पवित्र मासे ज्येष्ठ मासे सुवे शुक्ल पक्षे अद्य द्वितीयायां शुभ पुण्य तिथौ मृगशिरा नक्षत्रे बुधवासरे शेषेषु ग्रहेषु यथा इदं रसस्थाने स्थितेषु अस्तु एवं ग्रह गुणगण विशेषेण विशिष्टायां शुभ पुण्यतिथौ गोत्रः सर्वे अपना अपना गोत्र और नाम का उच्चारण करिए। शर्मा वर्मा गुप्तो हम दासो हम सपरिवारो हम सर्वेषां जनानां प्रतिनिधि भूतो हम सस्य मलेति विख्याते अस्मिन् भारते अरण्यनाश स्थान पूर्वकम् अरण्यकस्य परिमाणस्य अभिवृद्ध्यर्थ सुवर्षण द्वारा अंतर्जल परिमाणस्य अभिवृद्ध्यर्थम् समग्रस्य कृषिक्षेत्रस्य अभिवृद्ध्यादि धान्यादीनाम् अभिवृद्ध्यर्थम् सर्वेषां जीवजन्तूनाम् अगत्य जीव जल प्राप्त्यर्थं नवदेहल्यां वर्तमानस्य केंद्र सर्वकारस्य इतोपि कार्यक्षमता वृद्ध्यर्थं सर्वेषु राज्य सर्वकारेषु अधिकारणां लोकहित राष्ट्रकारिकात्वं अभिवृद्ध्यर्थं शत्रुदेशानां पीडयाः अपनोदमनार्थं आंतरिकानां बाह्यानां च भयोत्पादकानां निवारणार्थं शत्रुदेशेन आक्रमित भूप्रदेशे वर्तमानस्य शारदा मंदिरस्य दर्शनार्थं व्यवस्था सिद्ध्यर्थं श्रीरामचंद्र प्रीत्यर्थं श्रीराम जन्मभूमि मंदिर निर्माण कर्मणि तदंगत्वेन शिलास्थापन कर्म अहं करिष्ये। ओम चंद्रागतो दूरमुदयति दैवं।